हेलो एवरीवन, मोस्ट वेलकम आप सभी को इस यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बेनाड्रिल कफ सिरप के बारे में कि इसका क्या यूज है और क्या साइड इफ़ेक्ट हैं और इस सिरप को किस कंडीशन में लेना चाहिए। ये सारी जानकारी मैं आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, इस सिरप के कंपोजिशन फार्मूला की बात करें तो डाइफेनहाइड्रोमाइन हाइड्रोक्लोराइड 4.08 mg, अमोनियम क्लोराइड 138 mg, सोडियम साइट्रेट 57.03 mg, एथेनॉल 95% और ऐसे और फार्मूला मिलाकर बेनाड्रिल सिरप को मैन्युफैक्चरिंग की गई है। तो दोस्तों, बेनाड्रिल कफ सिरप यह एक चिकित्सक द्वारा पर्ची पर लिखे जाने वाला मेडिसिन है और इस सिरप का प्रयोग जैसे आपके गले में खराश हैं या ज़ुकाम की वजह से आपको बहुत ज़्यादा खांसी आता हो, या कभी कभी ऐसा होता है कि ज़ुकाम की वजह से सीने में कफ जमा हो जाते हैं, तो आपको बेनाड्रिल कफ सिरप के सेवन से कफ भी साफ़ हो जाएंगे। अब दोस्तों, हम बात करने वाले हैं बेनाड्रिल कफ सिरप के क्वांटिटी के बारे में। तो यह सिरप दो प्रकार के आते हैं, एक छोटे में आता है 50 ml में और दूसरा 100 ml में आते हैं। अब बात करने वाले हैं फ्रेंड्स इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट वगैरह के बारे में। तो इस सिरप के कुछ अन्य दुष्प्रभाव भी हो सकते हैं, जैसे स्किन में लाल चकत्ते, सांस लेने में तकलीफ़, जोड़ों को दर्द, चेहरे पर हल्का सा सूजन या उलझन आना, उल्टी आना, घबराहट, सुस्ती आना या नींद आना, बेचैनी भी हो सकती है। यदि इनमें से कोई भी लक्षण दिखे तो आप तत्काल चिकित्सक से सलाह लें। और यदि कोई गर्भवती महिला भी बेनाड्रिल सिरप का सेवन करना चाहती हैं तो वो बिना डॉक्टर से सलाह लिए इस सिरप का सेवन ना करें। स्तनपान कराने वाली महिला इस सिरप का सेवन करना चाहती हैं तब भी वो चिकित्सक से सलाह ले लें, तब इस मेडिसिन का प्रयोग करें। अब दोस्तों, इस सिरप की डोजेज की बात करें तो एडल्ट में यानी बड़ों को 10-10 ml सुबह शाम ले सकते हैं खाना खाने के बाद। यदि और छोटे बच्चों को देना है तो डॉक्टर से सलाह ले लें, तब उन लोगों को ये सिरप दें। अब दोस्तों, इस सिरप के जैसे शुगर पेशेंट होते हैं तो शुगर वाले पेशेंट इस मेडिसिन का प्रयोग बिल्कुल ना करें, क्योंकि इसमें शुगर की मात्रा होती है। यदि आपको शुगर वाले पेशेंट को ऐसा कोई कफ सिरप लेने की आवश्यकता पड़े तो डॉक्टर से सलाह लेकर और शुगर फ्री वाला मेडिसिन का प्रयोग करें। तो इससे पहले दोस्तों, मैं आप सभी को बेनाड्रिल सिरप की MRP के बारे में बात करें तो ये 66 रुपये में आपको ऑल इंडिया में हर एक मेडिकल स्टोर पर बड़े आसानी से मिल सकता है। और ये बेनाड्रिल सिरप बहुत ही बढ़िया पेटेंट कंपनी है, इसको आप बड़े आसानी से भी ले सकते हैं। तो दोस्तों, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद जो हमारी इस वीडियो को समय निकाल कर देखा। आप सभी से निवेदन है कि यह वीडियो यदि आप लोगों को पसंद आया हो तो लाइक